آداب ناظرین خبر نامہ کا جک شمار حد بہت تہذ خدمت مز ریاض احمد حضر خبر نامہ تہ تم واتنس مزہ تعاون کران لذت مسال پیش خبر تفصیل سان جموں کشمیر مز ان والے اسمبلی انتخابن دوران سیاسی مفاد مشروت جموں کشمیر مفاد نظر تل تھوت آئے عوامی نیشنل کانفرنس نائب صدر محمد مظفر شاہ سند تمام سیاسی جمعن یکت کرنچ اپیل کرنا سری نگر منعقد پریس کانفرنس دوران کت کرت وون محمد مظفر شاہن زدو جموں کشمیر چہ بحالی ہند خواب پور سپدن باپت سیاست دانو طرف یکت کرنچ پہل سپدہ تاہم بھاجپاس کن سید سیود اشارہ دیوان وون محمد مظفر شاہن اسمبلی انتخابن دوران یہ جموں کشمیر کیو لوکو طرف ووٹ ترویت بھاجپا قیادت ٹھکراونہ پریس کانفرنس دوران وون محمد مظفر شاہن زیر مز مختلف نفرو طرف بھارتیہ جنتا پارٹی ہندین اشارن پہ مسلمان خلاف سوشن وتش دیوان مظفر شاہن لوکن تہ اپیل کرت بہتر سرکار بارسس ان باپت پنہ ووٹ استعمال کرنچ اپیل کرمچ جو 5 اگست 2019 کو یک طرفہ فیصلہ لیا غیر قانونی غیر آئینی فیصلہ لیا جموں کشمیر کی عوام اس فیصلے کو جموں کشمیر کی عدالت عوامی عدالت اس فیصلے کو رد کرتی ہے اللہ کرے کہ تمام جماعتیں جو ہم نے آج ان کو بتایا ہے کہ ابھی بھی آپ سمجھ جائیے آپ میں سب سے اہم چیز یہی ہوگی کہ آج پبلک کی ڈیمانڈ ہے کہ سب یکجہتی کر کے یونٹی کر کے آپ آج سامنے آئیں اپنے اپنے جو آپ کی جماعتوں کا ایجنڈا ہے اس کو بالائے طاق پر رکھیے پہلے جموں کشمیر کے لوگوں کا ایجنڈا اور یہاں کے بچوں کا ایجنڈا چاہے وہ ہندو ہے مسلمان ہے سکھ ہے عیسائی ہے بودھ ہے کشمیری پنڈت ہے اپنا گجر ہے بکروال ہے پہاڑی ہے ان کے بارے میں سوچئے کیونکہ ان کے باضابطہ طور پہ ہمارے کلچر پر آج بی جے پی اور ان کے ساتھی یہاں پر کچھ لوگ یہاں پر ان سے ملے ہیں ہمارے ہی لوگ ہیں ہمارے ہی جموں کشمیر کے باشندے ہیں وہ ان کے ڈیویسیو ایجنڈا کو آگے بڑھا رہے ہیں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ 15 اگست کو ہمارے نیشنل فلیگ کو اس کی آڑ میں یہاں پہ کچھ جلوس نکلے جس میں اے بی پی وی اے بی وی پی کے جھنڈے ہماری چھوٹی چھوٹی بچیوں کے ہاتھ میں تھے اور ان سے وہ نعرے دلوا رہے تھے وہ ہمارے ہی لوگ تھے اور ان بچیوں کو یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ جھنڈا کس کا ہے یہ کیا ریپرزینٹ کرتا ہے یہ وہ جھنڈے ہیں جو پورے ملک میں اقلیتوں کے خصوصاً مسلمان جموں کشمیر مز اسمبلی چناؤ منعقد سپدن کے وہمہ تاریخ نوٹفکیشن جاری سپدت امیدوار ہند فہرست مشتر کرنس پہ کت کرت وون نیشنل کانفرنس نائب صدر عمر عبدالحان زمن ومید زی نیشنل کانفرنس جماعت میلی جموں کشمیر مز کامیاب سپدت سرکار بنان موقع اماپوز بھاجپا قیادت کن سید سیود مخاطب سپدت وون عمر عبدالحان زی لوک سبھا انتخابن دوران 400 کھت زیادہ سیٹ حاصل کرن خواب اڈلیو روزن باوجود پز تمن اسمبلی انتخابن مز یت نار دن نش پرہیز کرن تہد ون نیشنل کانفرنس طرف چہ سیٹ گزراؤن بجائے زمینی سترس پہ مضبوطی تو کامیابی عوامس پشراوان جناب ہم اپنی تیاری کر رہے ہیں 20 تاریخ کو نوٹیفیکیشن جو ہے پہلے فیز کی جاری ہوگی ہم اپنے امیدوار جو ہیں اس کے بعد میدان میں اتاریں گے اور کامیابی کی امید رکھیں گے سر بی جے پی نے آپ کے ٹویٹ میں کہا ہے کہ آپ اور کانفیڈنس ہیں پہلے الیکشن ہونے دیجیے اس کے بعد نتیجے جو ہیں اوور کانفیڈنس کا ایک نیا ہی مثال بی جے پی والوں نے قائم کی 400 پار کس نے کہا میں نے تو نہیں 400 پار کا نعرہ بی جے پی کا تھا پھر 370 کی بات کی گاڑی ان کی کہاں جا کے رکی 240 پہ اوور کانفیڈنس کی بات بی جے پی نہ ہی کریں تو بہتر ہے ہم نے تو صرف یہ کہا کہ ہم امید کر رہے ہیں کہ لوگوں کا سپورٹ ہمیں حاصل ہوگا اور حکومت کرنے کا جو ہے ہمیں ایک موقع ملے گا ہم سیٹوں کا نمبر نہیں گن رہے ہیں بی جے پی نے تو ہمیشہ یہاں نمبر گنا مجھے آج بھی 2014 کا اسمبلی کا الیکشن یاد ہے 45 کا انہوں نے اس وقت آنکڑا دیا تھا پارلیمنٹ میں 400 پار یہ باتیں جو ہیں بی جے پی کی منہ سے شوبھا نہیں دیتی وہ اپنی بات کریں ہمیں اپنا کرنے دیجیے تھوڑا سا ٹائم دے دیجیے نا ہم اپنی تیاری کر رہے ہیں چودھری ذوالفقار علی سند طرف جموں کشمیر اپنی پارٹی مز بیون اختیار کرت بھارتیہ جنتا پارٹی مز باضابطہ شمولیت اختیار کرت آئے آج جمس مز تہند
तिहुंद भाजपा क़यादत तरफ इस्तक़बालिया तकरीब मुनक़द करने यथ मंज़ मरकज़ी वज़ीर जी कृष्ण रेड्डी जितेंद्र सिंह पार्टी जनरल सेक्रेटरी तरुण चौग तो भारतीय जनता पार्टी हिंदी जम्मू कश्मीर सदर रविंदर रैना ते मौजूद ऐसे अत मौकस पे चौधरी जुल्फकार अली सिंधि भाजपा मं शमूलियत अख्तियार करनस पे कथ कर वोन रविंदर रैना जम्मू कश्मीर मं भाजपा क़यादत मजीद मजबूत गान तिमन उमेद जन वाली असम्बली चुनाव मं पार्टी तरफ पीन उम्मीदवार खड़ा कर जम्मू कश्मीर मं भाजपा क़यादत सरकार बारसस अन्न जो चौधरी जुल्फकार अलियन वोन अत मौकस पे नेशनल कॉन्फ्रेंस पे सदी सोद वाद कर जमिक मुसलमान खोसन नेशनल कॉन्फ्रेंस तरफ वोट हासिल कर तम पान दिल हंद इशारन पे काम कर बरस तक हम सरकारों का हिस्सा रहे लेकिन हमें सिर्फ डरा के रखा गया। हमें कहा गया कि जम्मू के मुसलमानों को अगर आपने जिंदा रहना है आपने बचना है तो एनसी को वोट देना होगा, आपने चलना होगा कश्मीर की राजनीतिक पॉलिटिकल पार्टियों के साथ। और मुझे एक छोटा सा अनुभव हुआ कि मैंने देखा कि हमें तो यहां डराते हैं दिल्ली से लेकिन खुद तो दिल्ली की गोद में। जब मिलना सब कुछ दिल्ली से है तो हम दिल्ली के साथ हम दूरियां क्यों रखें, हम दिल्ली के करीब क्यों रखें। मुझे यह फैसला लेने के लिए शायद इसलिए भी मैं कायल हुआ, हालांकि बहुत सारे इमोशनल लोग भी हैं जो बहुत सारी बातें करते हैं लेकिन जिंदगी में जिला प्रंस के सुरनकोट इलाक के डीडीसी सुहेल अहमद मलिक सुन जाती मुहाफिज कें दो ब्रोह गूल लगने किन जमक सपदन किस मामलस खिलाफ कोर लवैकिनो सुरनकोट पुलिस थानस नेबरकन एहतिजाज एहतिजाजस मं शामिल लवैकिनो नारवाजी करित रख खोलमुत जि मोहम्मद आसिफ नावुक एस पी ओ तिहंद मुताबिक कत्ल करना आमुत ये जन मुजाहिरस मं शामिल लूको अत मामलस मं तहकीकात करित लवैकिन इंसाफ फराहम करनिच मांग करना आई ये कत बावे लायक जि कें दो ब्रो सपूद पुलिस बयान मुताबिक डीडीसी सुरनकोट सुन जाती मुहाफिज हादसाती तौर सर्विस राइफल हिंस गूल लगने किन मौके पे जाम बाग लवैकिन इल्जाम जि मोहम्मद आसिफ आई तिहंद मुताबिक दोमिस अहलकार सिंद तरफ गूल लवित हलाकत मज हलाकत हलाक कर तमो अमे हवाल शोद पो तहकीकात कर चैनवन दिसम बसूरत दीगर ही तिहद तरफ अत मामलस खिलाफ सख्त एहतजाजन शुरुआत कर ये 12 तारीख की बात है कि एक जगह इनकी मीटिंग चल रही थी तो इंटेंशनली ये 100% ये जो है ये मर्डर हुआ है, क्योंकि एक आदमी अपनी गन से फायर करता है और बंदा नीचे पेशाब करता है और ऊपर से सर में उसके फायर लगता है और दूसरा फायर जो है वो उसकी गन से उठा के वो दो राउंड फायर करता है। वो इसलिए करता है कि ये साबित हो कि मैंने हिमसरफ जो है वो अपना वो खुदकशी की। हम सरकार को ये मतलब कर देना चाहते हैं, मैं पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन से ये कह देना चाहता हूँ कि ये कोई इब्तदाई मरहले की बात नहीं है, ये 100% मर्डर हुआ है और इंटेंशनली मर्डर है, तो हम इसकी इन्वेस्टिगेशन फ्री और फेयर चाहते हैं। अगर ये ज़िले बंडपुर के ओनेगाम इलाकस तलुक थवन वालिस मशहूर इस्लामी मुबलिग हाजी नूरुल हसन काजी सुंद नमाज जनाज आव तिहंद आबाई इलाकस मं अदा सपदन पत आई तम वदवनो चश्मो सुपुर्द लहद कर यह कत बाव लाग मरहूम ऐस कह दो ब्रो ज़िले बंडपुर सड़क हादसे दौरान जख्मी सपदन पत श्रीनगर मुंतकिल कर आमुत ये तम जख्मन हिज दाग नवैतरा किन यम दुनिया रुखसत सपद मरहूम सिंद इंतकाल सपदन सपूद तबलीगी जमात सान पूर इलाकस अहम तो मजबूत सतून छंद उस लूकन हंद मुताबिक मुकमल कर सठा नामुमकिन तो मुश्किल चु मरहूम सिंदिस नमाज जनाजस मज आई मुख्तलिफ इलाकन हंद लूको तरफ बड़िस तदाद मं शिरकत कर
हंदवार के मावर चूंटी पूरा इलाकस मज आय केंचो शरपसंद उनसरो तरफ रोत क्यूत अलपल शन कनाल जरी जमीनस पेट वपदावन आमु दानी फसल चटित सु तबाह करना अत सिलसिलस मज युथी गुलाम हसन खान जमीन मालिक खास पेट गसित सूरत हाल तिमो साम हिच तति तिमो वहर वरिस यस वहरिस वरियस पानस फान करित फसल कुन मंजिलस वातन तबाह सपदन मंजर वुचित सठा मायूस त सपदमित अत सिलसिलस मज कत करित इल्जाम लायान वोन गुलाम हसन खानन जी यथी शरपसंद उनसर हकन जातियातस पेट तिहदिस अयालस मकानस मज रोत क्यूत जालित अमापोज वोन तिमो जी शरपसंद नफर सज शिनाखत सपदन बावजूद तिम इंतजामियास इकदाम तुलित लवहक इंसाफ फराहम कर मंग करान ये इंतहाई गंभीर मामला है, बहुत ही संगीन मसला है और एक खानदान दो खानदानों का जो ज़रात है साल भर का कमाया हुआ ज़रात वो आज लम्हों में ख़त्म किया गया है, पूरी रात भर उसको ख़त्म कर दिया गया है और इंसान को रोना आता है, लगता है कि इंसान अब इंसान ही रहा है, वो बेशी बन गया है, दरिंदे बन गया है। इन बेचारों ने पूरे साल मेहनत की है, मशक्क़त की है और इस ज़मीन को कमाया है, ज़रात कमाया है, धान की खेत 5 कनाल ज़मीन है, ये कोई मामूली मसला नहीं है, 5 कनाल ज़मीन पर धान की खेत और अब ये तैयार होने जा रही है, एक महीने के बाद इसको काटना था और घर ले जाना था खाने के लिए, लेकिन अब एक महीने से पहले इसको काट दिया गया है, इसको बर्बाद कर दिया गया, तबाह कर दिया गया। और ऐसी दरंगी से पता चलता है कि ऐसे लोग जिन्होंने ये काम अंजाम दिया, ये घलौनी काम अंजाम दिया है, वो किसी का मकान भी जला जनी घरे जल बू बस फैमिली घर अजन जल घर आल अल सू घर जल्ति अत पे क्या ब्रूच अस तहफ़ अमुक दिवज अच्छे तहफ़ कर् सो तहफ़ गए सो नुकसान अच्छे नुकसान कौर अच्छे वर्क जरा यहाँ अच्छे वह बस ये पे तुम्हें त्रक जहा डाय रुपये तुम त्रक मजूरबा पेश क्या करो अल खाम अल क्या हको अत कर रिक्वेस्ट करना फटोफट यह गिस दोस अंदर अत गन तहत कर कलमाबाद बिल्कुल रिक्वेस्ट करना यह बड़ अनेस्ट अफसर कलमाबाद मेरे रिक्वेस्ट करना यह फटोफट तहकात कर मुलवस पी डी पी जिले सदर तो हल्का इंतखाब चौधरी के इंचार्ज मोहम्मद यासीन भटन हिच आज क्रालपुरा चौधरी इलाकस मज आकिब रशीद सुंद घर गचित तिज बेमार माजि हिज खबर अतर यह कत बावन लायक जे आकिब रशीद नावक नौजवान पत्मो त्रेव वरियो पेट श्रीनगर सेंटर जेलस मज बंद थवन आमुत खबर अतर हन पत आई मीडिया सत कत कर मोहम्मद यासीन भट सिंद तरफ एल जी इंतजामिया तो पुलिस सरबराहस आकिब रशीद तो दोमें क्रालपुर कन चौन लड़कन हिज रिहाई फूरी यकीनी बनाव बाप इकदाम तुलन मांग कर मोहम्मद यासीन भट सुंद वनुन चीज़ आकिब रशीद नावकिस नौजवान सन मोज वारिया ज्यादा बेमार आसनस दौरान गोच आकिब रशीद तिमन सत आसुन ताहम तिमो जिले तरकियती कमिश्नर सत मामल बजात खुद तुलनुक यकीन दुतमुत 4 लड़के ये बंद है, इसका हम बाकायदे तौर पर लिस्ट बना के मैं DGP साहब से भी मिलूंगा और SSP साहब से भी मिलूंगा इंशाल्लाह। मुझे पूरी उम्मीद है कि ऑनरेबल DGP साहब इन पर नजरसानी करें ताकि इनकी जो घरवाले हैं, इनकी जो परेशानी है उन पर आसान हो। हमारी ऑनरेबल LG साहब से गुजारिश है कि जो जम्मू कश्मीर के बच्चे जम्मू कश्मीर के बाहर जेलों में बंद है उनको जल्द अज जल्द जम्मू कश्मीर के जेलों में वापस लाया जाए, जो बच्चे बेगुनाह हैं उनको रिहा किया जाए, अगर खुदा नखास्ता किसी को कोई गलती हुई है उसको माफ़ किया जाए। नाजरीन खबर नामुक सिलसिलो जारी ये तमो तजारती वक्फ तसी सपदी बे मुलाकात तो रिजू वुछान वॉइस टेलीविजन उर्दू। तेजपन हर एक निवाले में और मिर्च जो बनता है लज्जत के विश्वास और प्यार से, लज्जत का रेड चिली पाउडर जो लाए हर जायके में एक गजब सा तीखापन और बढ़ाए खाने का स्वाद दुगना, आज ही ले आइए लज्जत का रेड चिली पाउडर। Selection of each stock of chili one by one by hand makes Athfar chili most refined. Turmeric is hand picked. Every aroma of fennel is preserved. The intense sorting and cleaning makes the Athfar spices the best. Athfar spices keep your family away from any kind of adulteration, and we make sure your health is important for us. Fill your kitchen with Athfar spices and keep your family in best health and taste. हल्दी जिसकी महक और जिसके पीलेपन की चमक लाते हैं खेतों से सीधा आपके घर लज्जत का हल्दी पाउडर जो बनता है बेहतरीन कूलिंग ग्राइंडिंग प्रोसेस से। जिस कश्मीर की वादियाँ और भी खूबसूरत लगती है जब हाथों में होता है प्याला ब्लैक मस्ती चाय का, ताजगी ऐसी कि हर लबों पे मुस्कान लाए, कड़क इतनी
आपके हर सुबह बेहतर नहीं बेहतरीन हो जाए। कश्मीर के असली चाय के दीवाने पीते हैं सिर्फ ब्लैक मस्ती चाय, आप भी पीजिए। मटन तो है सबकी फेवरेट, और यही मटन जब बनती है लज्जत के मीट मसाला के साथ तो मीट का स्वाद लगे जायकेदार हर बार और बढ़ाए लज्जत से आपका प्यार। आज ही ले आइए लज्जत का मीट मसाला। बाथरूम की पाइप हो तो परेशानी, किचन की पाइप ब्लॉक हो तो परेशानी, ड्रेन भराई हो तो परेशानी, लेकिन अब हर परेशानी को करें बाय बाय। श्योरेट का ड्रेन क्लीनर अपने घर लाए जो करे बाथरूम किचन और ड्रेन की पूरी सफाई और दे आपको हर परेशानी से बड़ी राहत। श्योरेट ड्रेन क्लीनर, श्योरिटी फॉर सुपर हाइजीन। नाज़रीन खबरनामस मंज तुहद दुबारा खैर मकदम पे मजीद खबर। सियासत मं दल बदली हुन सिलसिले जारी थवित आए आज सबक MLC जावेद मीरचल सिंद तरफ जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी खैरबाद वनित नेशनल कॉन्फ्रेंस जमास मं बाबत पनी शमूलियत अख्तियार करने। तथा सिलसिलस मं आव जावेद मीरचल सुंद नेशनल कॉन्फ्रेंस सरवरा डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो नायब सदर उमर अब्दुल्ला सिंद तरफ श्रीनगर तिंदिस रिहाइश गाहस पेट नेशनल कॉन्फ्रेंस जमास मं बाबत इस्तेकबाल करने। नेशनल कॉन्फ्रेंस मं शमूलियत करने पत मीडिया सत कथ करित वोन सबक MLC जावेद मीरचलन जे नेशनल कॉन्फ्रेंस मं अवामी मुश्किलात दूर सपदन वमेद नजर तल सपदित आय तिंद तरफ अत जमास मं पन्न कारकुनन सान सलाम मशवर करने पत बाबत शमूलियत करने। ये जन अपनी पार्टी से तिमन कह नाराजगी आसने बावजूद तिमन नेशनल कॉन्फ्रेंस मं इन वोल पगह बेहतरी कुन लमान नजर सपूद। देखिए लगा कुछ नहीं, ऐसा कोई भी नहीं, क्योंकि वहाँ पे कुछ हालात ठीक नहीं थे, हालात बहुत अच्छे थे मेरे, मैंने बहुत अच्छी तरह पीछे 2019 के बाद अपनी पार्टी में काम किया, वहाँ से भी जहाँ तक हो सकता था मुमकिन अल्ताफ साहब से उन्होंने किया, ये मैंने क्योंकि उन्होंने कुछ नहीं किया है, लेकिन जो इस वक्त का जो पब्लिक मैंडेट है उसका हमें हर हाल में रिस्पेक्ट करनी चाहिए। आपने पार्लियामेंट इलेक्शन में देखा कि वहाँ का जो मैंडेट है, पब्लिक का मैंडेट है, वो नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिला, ठीक है जी, उस मैंडेट को मद्देनजर रखते हुए जब मैंने भी अपने लोगों से बात की तो उन्होंने मुझे एश्योर, यानी उन्होंने ये डिमांड की कि आप अपना ये जो आपका है एफिलिएशन है किस पार्टी से तो उससे आप पीछे हटें, क्योंकि वहाँ पे जो मुझे लगा कि अपनी पार्टी में जो मेरिट था वो मेरिट को कंसिडर नहीं किया गया कि ये तो सबसे पहले एश्योरेंस मिली क्योंकि उन्होंने कंफर्म किया, तो उसके बाद हमने ज्वाइनिंग की और उसके साथ साथ ये पुरुद है कि इंशाल्लाह हुकूमत इनकी आने वाली है, उसमें फ्यूचर में मुझे लगता है कि हमारा जो इलाके के जनरल इश्यूज़ हैं उनको एड्रेस किया जाएगा। चुनावी मुहिम हज शुरुआत सपदित सपूद जनूबी हिंद अनंत नाग वेरी नाग इलाक मज कांग्रेस जनाना विंगी हूं कन्वेंशन मुनद यथ मज आल इंडिया महिला कांग्रेस सदर अलका लांबा, आल इंडिया कांग्रेस कमेटी हिंद जनरल सेक्रेटरी गुलाम अहमद मीर तो दोयम लीडर तो आम लूख मौजूद अत मौक पे लुक जलसस खिताब करित वोन अलका लांबान यकीन दिवान जी कांग्रेस पार्टी छे जम्मू कश्मीरस रियासत दर्ज दिन अलावा तमाम इख्तियारात बहाल करने किस हकस मज लूकन सत साम वो तमो जम्मू कश्मीरस मज कांग्रेस जमात मजीद मजबूत करित लूकन हुंद अथवास हासिल करन छे वक्तच अहम जरूरत। कि आज आप खुद आकर यहाँ पर गवाह बने हैं कि ये आधी आबादी महिलाएं 10 साल के अन्याय शासन से त्रस्त है, न्याय मांग रही हैं ये बहनें, और आज मैं शुक्रिया करती हूँ हमारे सीनियर लीडर ऑल इंडिया कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी प्रभारी झारखंड के पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष पूर्व विधायक मंत्री मीर साहब कि आज अपने यहाँ पर वेरी नाग में अनंतनाग में मेरी बहनें मिलना चाहती थी, उन्हें यहाँ तक लाने में, उन्हें अब उनसे रूबरू कराने में हमारे साथ रहे, मैं मीर साहब का शुक्रिया। तो घोषणा हम लोगों का चुनाव 15 अगस्त का इंतजार था, 16 को चुनावों की घोषणा हुई, 17 तारीख को महिला कांग्रेस की राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर मैं कश्मीर में बड़ी बैठक भी कहूंगी। कांग्रेस का दिल बहुत बड़ा है, जो गए थे वो आना चाहिए। पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट किस चेयरमैन हकीम मोहम्मद यासीन सिंद तरफ हलका इंतखाब खान साहब ने आव चुनावी मुहिम हज शुरुआत करित खान साहबन तो बड़गाम हलका इंतखाब चन दोन सीटन पे पन उम्मीदवार खड़ा करन ऐलान करने। खान साहबन इलाकस मं लुक जलसस खिताब करित दुत हकीम मोहम्मद यासीन लूकन यकीन जे पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट कन उम्मीदवार कामयाब करित यी कह सरकार बारसस यथ अवामी मुश्किल हल झारन
गोड़ अनवारी कोशिश करना दौद पथरी जाय सयहती नक्शस पे अन्नस मुतलिक कथ कर हकीम मोहम्मद यासीनन जारी शरीफ हल्का इंतखाबस मज यूसमर्ग महाराजा सिंद दौर पे मौजूद आसन बावजूद छन सो सयहती एतबार कुन जाय नजर गसान ताहम महज कैंसन वरियन हिज कोशो किन आय दौद पथरी तिंद तरफ सयहती नक्शस पे अनित खान सब निकन लूकन हिंदी बापत अख रोजगार आश त पैद कर हमारी खुशकस्मती है कि 10 साल के बाद अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने फैसला लिया कि जम्मू और कश्मीर में इलेक्शन करेंगे। ये हमारे लिए देर आए दुरुस्त आए बहुत खुशी का मुकाम है, क्योंकि आपने देखा कि इन 10 वर्षों में लोगों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, किस दलदले में फंसे हुए हैं, और बेरोजगारी का मामला है और बिजली फीस का मामला है, पीने के पानी का मामला है, और भी बहुत मसाइल है जो लोग किसी के सामने नहीं जा सकते थे और कोई इनकी सुनवाई नहीं कर रहा था। अब हम तरस रहे थे कि जम्मू कश्मीर के लोगों को मौका दिया जाए ताकि वो अपनी सरकार मुंतखब करके यहाँ के लोगों के जो उनके मामलात और मसाइल है जिनसे इस वाकिफ है, यहाँ पर वो अफसरान मुसल्लत किए गए जो कि बिल्कुल बेबहरा है लोगों के हालात और मसाइल और वाकात से। अब अल्लाह लोगों को हिम्मत दे असली नुमाइंदा सही नुमाइंदा चुनने का ताकि जो इनका दीरीन मामला हो। नाजरीन असि वो खबरनामु की शुमार अंद खबरनामु तह तमाम वातनानस मजी ताउन करान लज़त मसाल नाजरीन खबरनामस मज सपद वस इख्ताम तो साढ़े ऐठ सपद तुम सीधे खबरनामस मे मुलाकात उस तोतम इजाजत तुम रूजू वुशान वॉइस टेलीविजन उर्दू मे दी इजाजत खुदा सवाल।